अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करना दोस्त ठीक ठाक हो। जी आज थोड़े वास्ते लेके आए दो ट्रैक्टर MF 260 दोवां दा रिव्यू करने ते मालकन दे फोन नंबर ही देने ते तुहानू कीमत भी दसने जी। वेख सकते हो दी शो वगैरह बंपर वगैरह बेहतरीन लगे हो। अगले टायर वगैरह तो नज़र मार ले, टायर भी चंगे पैन बेहतरीन हालत पैने। बाकी टर्बो चेन सिंगल लीवर है, वेख सकते डबल लीवर है। तो बाकी ये वेख सकते हो जी उत्तू मीटर वगैरह तो मॉडल की गल की जाए तो मॉडल 17 ही ने जी। चेक कर सकते हो जी 260। बाकी मीटर वगैरह बिल्कुल काम कर दें। ये मॉडल 17 है, बेहतरीन कंडीशन है पे, साफ सुथरा। बाकी ये वेख सकते हो टायर वगैरह बेहतरीन हालत है पैने, तसल्ली नाल चेक कर लिया जी। रिम्बां की हालत वेख सकते हो, रिम्बां की हालत बेहतरीन पई ने जी। बाकी पिछले साल चलने तो पिछले हिस्से तो नजर मार लवे जी। हुक वगैरह लगी हुई है, बेहतरीन हुक लगी हुई है, तसल्ली नाल चेक कर सकते हो जी। बाकी ट्यूबा तो नजर मार ले, ट्यूबा किसी लीकेज वगैरह का नहीं, नंबर लगे हुए नहीं जी, कापी वगैरह बनी हुई है जी। बाकी एक होकी तो नाल मिल सी, जो समान लगे हुआ तो नाल मिल सी जी। बाकी माटी गार्डन तो नज़र मार सकते हो जी, माटी गार्ड बेहतरीन वाला पैने साफ सुथरे, तसल्ली नाल चेक कर लिया जी। ते बाकी चलने जी ये रिम्बा तो नज़र तुहानू मरा देने जी। टायर में किसी कोई कट वगैरह कोई नहीं, बेहतरीन टायर पैने साफ सुथरे। रिम्बा की हालत वेख सकते हो जी। बाकी दूसरे ट्रैक्टर के रिम की हालत वेख लियो जी। तो दूसरे ट्रैक्टर वेख सकते हो, छत वगैरह लगी हुई है, ये पिछू ये कापी वगैरह बनी हुई, नंबर वगैरह इन ही लगे हुए ने जी। बाकी ट्यूबा वगैरह वेख सकते हो जी, ट्यूबा बेहतरीन पईन साफ सुथरियाँ। बाकी ये वेख सकते हो जी टायर दे भी चंगे पैने बेहतरीन कंडीशन है, रिम जेनुइन खलोते हैं। बाकी इंजन वगैरह इन्होंने गल की जाए तो इंजन बेहतरीन खलोते ने, यानी कि गैस वगैरह नहीं मारते। तो बाकी ये नंबर वगैरह वेख सकते हो जी। तो कापी वेख सकते मॉडल वेख सकते हो, तो मॉडल लिखे हुए ने जी, तसल्ली नाल चेक कर सकते हो जी। टर्बो 260 ये वेख सकते हो। दूसरी साइड वाले चेसी कलर वगैरह, चेसी कलर ये चंगा पिया है, साफ सुथरा पिया ने। बाकी ये वेख ले अगले रिम टायर, तसल्ली नाल चेक कर ले जी। तू वेख सकते हो जी। तो दूसरी साइड वाले वेख सकते हो जी। तो मालका ने नंबर तो एंड तो शो करा दी सा जी, कीमत मालका कोल पहुँच सकते हो जी। अगर कोई भाई ने दो गड्डी एक भी लेना चाहता तो मालका ने नंबर तो एंड तो दे दिसा जी। बाकी गेयर से बिल्कुल दुआ ने बे आवाज़, कोई आवाज़ नहीं, गड्डी है साफ सुथरी खलोती, मैकेनिकल फिट खलोती ने। बाकी कागज वगैरह दुआ ने कल यहाँ रहे। तो लोकेशन की गल की जाए तो लोकेशन खुशाब रोड बल्कि हाँ खुशाब रोड ते गड्डियाँ खलोतियां दो, अगर कोई भाई लेना चाहता हो तो ले सकता है जी। बाकी दुआ वेख सकते हो जी, 17 मॉडल चेक कर सकते हो जी। तो रेम वगैरह भी वेख लिया जी। ये रेम ही चंगा बेहतरीन साफ सुथरी पई है, टग बंपर वगैरह तो मार ले। ये दुआ की सूरत हाल ही नहीं जी। साड़ी मैंने तो चंगी लगे तो साढ़े चैनल तो लाल कलर का बटन लगे सब्सक्राइब कर लो, ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहले पहुँच सके जी। ये गड्डियाँ तो नहीं पसंद आदियाँ तो आने वाली गड्डियाँ तो लाजमी पसंद आ जासन जी। असं नवी तो नवी गड्डियाँ अपनी यूट्यूब चैनल पर लैके आते रहने हैं जी। ये मालका का फोन नंबर है जी, इस तरह रब्ता करके गड्डियाँ तुसीं लै सकते हो जी। मिलते हैं किसी और वीडियो आप दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।